जीजी भाई कौन आ गई है? रवि रवि ग्रुप में कैसे रवि ग्रुप में देख कैसे पूछ रहा हूँ। रवि जो जीजी भाई का आ गए? जो जीजी भाई कौन आ गए? हाँ अच्छा गेम भैया गेम हमको रैंडम में मिली थी एक बार। नहीं सॉरी रैंडम में नहीं, पहले मैच में रिक्वेस्ट नहीं डालते। जी हाँ लगा रहे थे उन्होंने बोला कि डुओ वर्सेस स्क्वाड मैच लगाओ। तो जब हमने डुओ वर्सेस स्क्वाड लगाया मैच, तो ये तो पहले नहीं, और जब हमने खेलना शुरू किया तो 13-14 मारे। मैंने कहा रवि सुन मेरी बात सुन। आज को मैच पहली बार तो मैच देखो भाई, इतना बड़ो गाओ पूछे मत। कहाँ को मैच? विराट कोहली ने कैच को रोहित शर्मा ने पे वो हेड विकेट भाई विकेट इतने नहीं, सिंपल, पीछे वाले ने साले ने वो नहीं मचा बॉल नहीं पकड़ी, जितने पीछे उतनी ना वो तो। अरे जा मार जा डाउन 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 कोई नहीं मार रहा भाई, यो आर मार मम्मी डाउन गो मैं भी जाऊँ सामने वाले घर पे है वो। Watch out! ऊपर है। छत पे। अरे जी का कर रही है। अरे वाह भैया पल जाओगी अंदर जा रहा ले हो रहा जिनको क्या कर रहा? को ले हो रहा। अरे जी को ले हो रहा ये भाई। एक मेरे में है रे। उधार के Watch out! यहीं आ रहा, बोल यहीं आ रहा राइट में। अब संगे होता अरे स्टैंड में दे काय को ला नहीं चाहिए चल लपेट है गाजा आजा। उठा कहाँ जा रहा हो? अरे ऊपर कहाँ जा रहा हो भैया? ऊपर ही तो है, ऊपर ही तो है वो। वहाँ साइड वाले घर में। वो तो लूटन लगो यार, तू कहाँ लूटन नहीं दे रहा? अरे जाओ ना यार आया बोल बाबा रोज आना ठीक वहीं घुसवा वो। कहाँ है वो? कौन मेरे भी जा बोल यहीं है वो पास में। जो बोट है रियल वो सामने Watch out! वो तेरी पूरा डाउन बने। Watch out! अरे मारना बे अरे यार बॉल पे संगा नहीं यहाँ भैया मार दो भाई।